हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी, कमेंट आया था कि आप एक चैलेंज बनाएं, चैलेंज करें छींक के ऊपर। छींक के ऊपर चैलेंज वेरी डिफ़िकल्ट। तो मुझे तो पहले ये अजीब सा लगा। मैंने कहा इस पर भी कोई चैलेंज होता है, तो मैंने वीडियोस देखी। इस पर काफ़ी वीडियो आ रही हैं और काफ़ी टाइम से आ रही हैं और जो सक्सेसफुल भी हुई हैं। तो मैंने कहा चलो बनाते हैं। एक हफ्ते पहले वो कमेंट आया था, मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी, तो मैंने कहा चलो करते हैं। और मैं कोशिश करूँगी, थोड़ा सा आपको हंसाने की भी कोशिश करूँगी। थोड़ी फनी वीडियो भी है, पर मुझे डर भी लग रहा है क्योंकि मेरी हालत ख़राब होने वाली है। मुझे वैसे भी बहुत छींक आती है, खाना बनाती हूँ, मसाला भूनते हुए मुझे बहुत छींक आती है। नॉर्मली भी छींक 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 ही आती रहती है, पता नहीं अब क्या होगा। तो मुझे पता नहीं कि एंड में क्या होने वाला है, हालत ख़राब होने वाली है। वीडियो का एंड कर पाऊँ या ना कर पाऊँ, इसलिए मैं पहले कह रही हूँ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर आपको जरी सी भी वीडियो में हंसी आए या अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर करना अपने दोस्तों में, ग्रुप में, फैमिली को दिखाना और लाइक ज़रूर करना और अच्छे कमेंट करना। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल भी ऑन करना ताकि मेरी नई वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं 2 आइटम से करूँगी ये। पहले तो ये है मैन हैंकी से, और एक मैं करूँगी इससे लाल मिर्च। बड़ी भयंकर है, बड़ी भयंकर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। एक्साइटमेंट तो है लेकिन डर भी लग रहा है, क्या होने वाला है। मैंने एक हैंकी नहीं लिया है, एक पूरा दुपट्टा ले रखा है कवर करने के लिए। खुदखुदी लग रही है, खुदखुदी लग रही है, मुझे खुदखुदी भी लगती है। गिली हो गई। का चैलेंज था, आंसू का चैलेंज नहीं था। मैं डबल कर रही हूँ, मैं छींक भी निकाल रही हूँ, आंसू भी निकाल रही
तो हालत तो हो गई है ख़राब, बहुत हालत ख़राब हो गई है। और नाक के अंदर ना तड़के लग रहे हैं, तड़के बड़े भयंकर वाले तड़के लग रहे हैं नाक के अंदर, और घूम रहा अंदर कुछ। तो भाई आपको वीडियो पसंद आए लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना और शेयर भी कर देना। और सच में हालत ख़राब हो रही है बिल्कुल ही। चैलेंज था छींक लाने का, लेकिन मैंने डबल चैलेंज कर दिया आंसू लाने का भी, क्योंकि जो नाक में करते हैं ना, तो मुझे ना पहले अंदर ना गुदगुदी लगती, खुजली लगती है, गुदगुदी के बाद खुजली लगती है और छींक आ रही है, बहुत हालत ख़राब हो रही है। और ना अंदर तड़के लग चुके हैं, पता नहीं क्या निकल कर बाहर आएगा। जब तक कुछ निकल कर बाहर आए मैं वीडियो का एंड कर देती हूँ, नहीं तो आप लोग भाग जाओगे पहले ही वीडियो का एंड करने से पहले। तो ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, नेक्स्ट वीडियो में नहीं, नेक्स्ट व्लॉग में।